हेलो फ्रेंड्स, मैं आज आपके लिए लेके आया हूँ एक मेमोरी कार्ड और एक आप देख सकते हो वायरलेस माउस। तो मैं आपको बताने वाला हूँ कि ये मेमोरी कार्ड में क्या मतलब क्यों ये डिफरेंट है और क्या इसमें अच्छा है और मुझे कितने में पड़ा और एक्चुअल इसकी एमआरपी कितनी है। और साथ में एक माउस भी है, इसका भी रिव्यू कर लेंगे हम लोग कि ये कैसा है, कितने प्राइस में मुझे पड़ा है और आपके लिए कैसा रहेगा। तो आप देख सकते हो मैंने ये फ्लिपकार्ट से बाई किया है फ्रेंड्स। मैं डिस्क्रिप्शन में आपको इसका लिंक भी दे दूँगा। आपको माउस का लिंक डिस्क्रिप्शन में भी लिंक मिल जाएगा, वो भी मैंने फ्लिपकार्ट से ही बाई किया है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो इसकी एमआरपी और क्या है वो सब मैं आपको बता दूंगा जब हम इसको अनबॉक्स करेंगे फ्रेंड्स। और ये वायरलेस माउस है, ये भी अच्छी क्वालिटी का है एज़ कम्पेयर टू जो हम चीप खरीदते हैं। ये भी चीप ही है एज़ कम्पेयर टू दैट, कम्पेयर टू अदर ब्रांड। ये ब्रांड बहुत अच्छा है। तो आपको मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा इसका भी फ्रेंड्स, आप वहाँ से बाय कर सकते हो। तो चलो फर्स्ट हम लोग अनरैप कर लेते हैं जो कि मेमोरी कार्ड को। तो मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि ये मेमोरी कार्ड जो है वो सैमसंग का है। 64 GB और 100 Mbps की ट्रांसफ़र स्पीड भी देता है ये। और फ्रेंड्स मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये जो आप देख सकते हो इस पर यहाँ पे सब डिस्क्रिप्शन दिया है। आपको 10 years की वारंटी मिल जाएगी और एक एडेप्टर भी मिल जाता है आपको सैमसंग के साथ। और ये मेमोरी कार्ड है, मेड इन फिलीपीन है फ्रेंड्स। और जो एडेप्टर है वो मेड इन चाइना है। आपको अच्छी खासी अच्छी यहाँ पे देख आप सकते हो रीड की जो स्पीड है, रीड स्पीड आपको 100 Mbps और राइट स्पीड जो है आपको 60 Mbps मिल जाएगी फ्रेंड्स। तो कि ये ट्रांसफ़र के लिए बेस्ट मेमोरी कार्ड है आजकल के टाइम पे, यही बहुत चल रहा है फ्रेंड्स। तो चलो इसके अलावा मैं आपको इसके बारे में माउस के बारे में बता देता हूँ कि आपको इसका कितने रुपीज़ का है ये और मुझे कितने में पड़ा एक्चुअली। तो चलो आपको बिल के साथ दिखा ही देता हूँ मैं कि इसकी एमआरपी कितनी है। आई होप आपको मेमोरी कार्ड अच्छा लगा होगा। अगर आपको अच्छा लगे तो आप उसको बाय भी कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। तो आप देख सकते हो जो इसकी एमआरपी है, ये मेमोरी कार्ड की एमआरपी दिखा रहा हूँ मैं फ्रेंड्स। ये मुझे सिर्फ 899 मतलब मुझे 900 रुपये में पड़ा है, जबकि इसकी एमआरपी है वो 2100 रुपये है फ्रेंड्स, जो कि 2100 रुपीज़ इसकी जो एमआरपी है और मुझे ये 900 रुपये में पड़ा है फ्रेंड्स। तो मैं आपको बता देता हूँ फ्रेंड्स कि इस पर भी जो आपको 2.4 GHz का स्पीड है इसका, जो कि आपको मैं बता सकता हूँ इसके बारे में। तो चलो इसको भी अनबॉक्स कर लेते हैं और देखते हैं एक्चुअली कैसे वर्क करता है फ्रेंड्स। तो चलो स्टार्ट करते हैं अंदर। बहुत अच्छी प्रीमियम क्वालिटी है फ्रेंड्स, बिकॉज़ आप देख सकते हो इसको बहुत प्रीमियम क्वालिटी का बना हुआ है। और मैं फ्रेंड्स आपको ये बता देता हूँ, यहाँ पे आप इसको बैटरी लगा सकते हैं और ये आपको अपने पीसी और लैपटॉप में लगाना पड़ेगा ये। और इसमें बैटरी आएगी एक फ्रेंड्स, डबल ए बैटरी आएगी इसके अंदर एक। और इसमें आपको वारंटी मिल जाती है, 9th मंथ की वारंटी भी है फ्रेंड्स। ब्रांड नेम लिखा है यहाँ पे। बहुत अच्छी प्रीमियम क्वालिटी फ्रेंड, मैं आपको बता देना चाहता हूँ ये मुझे सिर्फ 300 रुपीज़ में पड़ा है फ्रेंड्स। और इसकी एमआरपी है वो है 400 रुपीज़। तो हाँ, ज़्यादा कुछ डिस्काउंट नहीं है, बट एज़ कम्पेयर टू अदर चीप ब्रांड से हम कंपेयर करें तो ये बेटर है। बिकॉज मुझे कोई सस्ता वाला माउस खरीदना था तो मैंने खरीद लिया। और आप ये देख सकते हो मेमोरी कार्ड भी, और यहाँ पे आप सब डिस्क्रिप्शन में पढ़ सकते हो। रीड राइट मेड इन फिलीपींस है, यहाँ पे देख सकते हो मेड इन फिलीपींस है। और आपको 10 साल का वारंटी मिल जाता है। और क्या चाहिए फ्रेंड्स। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। थैंक यू सो मच फ्रेंड्स फॉर वॉचिंग माई वीडियो एंड सब्सक्राइब माई चैनल।